السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا ربی لک الحمد کما ینبغی لجلال وجہک وعظیم سلطانک. اللہم ربنا لک الحمد بما خلقتنا ورزقتنا وہدیتنا وفرجت عنا. اللہم لک الحمد بالایمان ولک الحمد بالاسلام ولک الحمد بالقرآن. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ربی زدنا علما. اللہم فقہنا فی الدین. اللہم انا نسالک علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طیبا. اللہم ثبتنا عند الموت بلا الہ الا اللہ. آمین یا رب العالمین. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ربی یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. حروف و ناسبۃ المدارع انشاءاللہ اسی کو ہم کنٹینیو کریں گے لاسٹ کلاس کو. اور آئی تھنک ہم نے یہ والا پیج کر لیا تھا, رائٹ؟ ایوری تھنگ از گڈ وتھ. یہاں پہ کوئی پرابلم تو نہیں ہے اس سلائڈ میں؟ کوئی پرابلم تھا اس سلائڈ میں؟ ایوری تھنگ از کلیئر یا آگے چلیں؟ آئی تھنک یہ صحیح تھا اور ہم آگے جا سکتے ہیں. چلیں ٹھیک ہے. ہم تھے پھر, واٹ اباؤٹ دس ون ہیئر؟ ہاں اس کے بعد تو یہ آتا ہے. ہاں جی یہ آلریڈی ویسے ہوا ہوا ہے لیکن اس کو تھوڑا سا دیکھ لیتے ہیں. لِيَأْكُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ. اس کی بیس جو ورب ہے اکلا یا کلو, ٹھیک ہے؟ سو لِيَأْكُلُوا نہ ہونا چاہیے تھا, رائٹ؟ بٹ دس از لِيَأْكُلُوا. سو نون جو ہے وہ ڈراپ ہوا ہوا ہے یہاں پہ. اور یہ لی کون سا لی ہے؟ لکئی والا. جی لکئی والا, ٹھیک ہے. اس کو لامو لکئی بھی بول سکتے ہیں, لامو لکئی. اور کیا کرتا ہے یہ لامو لکئی؟ دس از حرف ناصبۃ المدارعہ. اوبویسلی یہ پھر مدارعہ کو منسوب بنائے گا اور ریزننگ دیتا ہے, وجہ بتاتا ہے کہ کوئی ایکشن کوئی کام کیوں ہوا ہے, ٹھیک ہے. لیا کلو من سامری سو دیٹ دے ایٹ مین فرام سامری ہز فروٹ. اللہ سبحانہ تعالیٰ از ٹیلنگ اس کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ساری جو اپنی کریشن کریٹ کی ہے یہ ہمارے لیے کریٹ کی ہے, ٹھیک ہے. لیا کلو من سامری تاکہ ہم اس سے بینیفٹ لے سکیں. اور یہاں پہ سمر جو ہے وہ لٹرلی فروٹ ہے. سو دے مے ایٹ فروٹ. اچھا اب اس کو کیسے اعراب ہم کیسے کریں گے؟ لی حرف ناصبۃ المدارعہ ہو گیا, یا کلو فعل مدارعہ منصوب فاعلہ ہم, من ثمرہ جو ہے وہ متعلق بالفعل ہو گیا اور یہ جار وہ اضافہ فریگمنٹ بھی ہے, رائٹ؟ ثمر از لائٹ اور ہی جو ہے وہ اس کا مدافعل ہی ہے. اور دیٹس اٹ, رائٹ؟ تو ہمارا فعل فاعل ہے, پھر مدارعہ منصوب ہے اور اس کے بعد ایم بی ایف ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ ہوا نا, ٹرائی نیکسٹ ون. حتی یلی جل جمالو فی سم الخیات. میننگس کیا ہیں سب سے پہلے اس کے؟ حتی انٹل, اور ہمیں پتا ہے حتیٰ جو ہے وہ حرف جر میں بھی آتا ہے
और ये हरफु नासिबतुल मुदारिया में भी आ रहा है, राइट। और हत्ता के बाद अगर इसम हमें नजर आएगा और वो मजरूर फॉर्म में होगा तो जाहिर है वो हरफु जर है फिर, और अगर वो क्या कहते हैं फेल से पहले आ रहा है और उस फेल को वो मंसूब बना रहा है तो ऑब्वियसली वो हरफु नासिबतुल मुदारिया है। अब यहाँ पे यली जा, या जो है बिगेनिंग हमें बता रही है कि ये फेल मुदारे है, राइट। लेकिन ये यली जा है, होना ये यली जू होना चाहिए था, वाला जी जा जी यली जू, जी लेकिन ये हत्ता की वजह से यली जा बना, राइट। हत्ता यली जल जा मलू किसको कहते हैं, वो कैमल जून को, को कहते कैमल हैं। को। और यली जू, यली जा का क्या मतलब होगा यहाँ पे, खिलौना, इंसर्ट आई थिंक होना, दाखिल गुजरना, होना, हाँ, दाखिल होना दाखिल ना। होना, इंसर्ट होना, यस। सो हत्ता अंटिल जमालू, अब जमालू हम जुमला फेलियर देख रहे हैं और उसमें अगर हमें कोई चीज रफा नजर आ रही है तो फिर कहाँ हमारा माइंड जाना चाहिए, फाइल डूअर यस, आउटसाइड डूअर की तरफ, राइट। सो यली जा जो है वो हुआ वर्जन है, दैट्स वाई जमालू उसका आउटसाइड डूअर है, फाइल है, ठीक है। तो इसीलिए हम कहेंगे हत्ता अंटिल ऊंट जो है वो गुजरे कहाँ से, फी इन समिल खयात, सम किसको कहते हैं, सुई एंड खियात आई थिंक उसका सुई के जो नाके से ना, सुई का खयात इज जो लोग खयात खरीद, इज नीडल एंड या सम होल शायद उसका हाँ जी होल उसके होल को कहते हैं, खयात इज निडल एंड सम मीन उसका होल हो गया, ठीक है। तो जब अल्लाह सुबहान ताला कह रहे हैं कि इट इज इम्पॉसिबल कि ये डिसबिलीवर कैन एंटर अ जन्ना, वो इतना ही इम्पॉसिबल है जितना कि एक कैमल जो है वो इम्पॉसिबल है कि वो सुई के नाके में से, सुई के सुराख में से गुजर सके, राइट। तो अब इसको जरा वो करते हैं एराब। सो हत्ता को क्या कहेंगे हम, हरफ़ नासिबा, हरफ़ हरफ नासिबा, नासिबतुल मुदारिया हो गया, ठीक है। यली जा, फेलुल मुदारिया मंसूब, फाइल हुआ, अल वेरी गुड। जमलु फाइल, पी समीन एम बी एफ एंड समीख्यात इज इदाफा, पी समीख्यात इजाफा, पूरा ही एम बी एफ हो जाएगा। हो गया, एग्जैक्टली, वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा नेक्स्ट वन है इन्नी, व्हाट काइंड ऑफ सेंटेंस वी आर लुकिंग एट, इस्मिया जुमला इस्मिया, ठीक है। सो इन्नी क्या हो गया हमारा, मुब्तदा क्या हो गया, नाउ व्हाट डू वी नीड, खबर। खबर लन युजीरनी मिन अल्लाही अहदुन, सो जारा युजीरू होता है लाइक इस नेबर्स को भी कहते हैं, और नेबर बेसिकली क्या होता है, प्रोटेक्ट करता है, राइट। आपका फ्रेंड भी हो सकता है, आपको कोई प्रॉब्लम हो आप सबसे पहले नेबर को कॉल करेंगे, राइट। सो लन युजीरनी मिन अल्लाही अहदुन, इनडीड आई एम लन युजीरनी, लन नेवर के मीनिंग में आएगा, राइट। युजीरनी कैन बी प्रोटेक्ट, नो वन कैन प्रोटेक्ट मिन अल्लाही अगेंस्ट अल्लाह, और अल्लाह से कह सकते हैं अहदुन एनी, यहाँ पे नो वन के मीनिंग ये आ रहा है। क्यों हम नो वन इसको पहले लेकर आ रहे हैं अहदुन को, एनी आइडिया, लन की वजह से नहीं, दुवर दी अहदुन मिनल इज द फाइल, ओके ओके आप किसका दुवर इस वजह से फाइल है, युजीरू का, ना जारा युजीरू, राइट। लन की वजह से युजीरा है, अदरवाइज युजीरू ओके होना चाहिए था, राइट। और ये अहदुन उसका आउटसाइड डूअर है, सो देयर विल नो वन टू प्रोटेक्ट मी फ्रॉम अल्लाह,
ठीक है, और इसको लेबल कैसे करेंगे? ये इन्नी जो है ये मुब्तदा हो गया, ठीक है, और हरगिज नहीं, लन युजीरू युजीरनी युजीरानी जो है ये खबर हो गई, और मिन अल्लाह जो है ये जार मजरूर हो गया, और आउटसाइड डूअर हो गया. तो बेसिकली ये सारा कनेक्टेड है ना जी, राइट? तो ये होल जुमला फेलिया जो है वो हिंदी है, बाकी पूरा जो है जुमला वो है जुमला फेलिया कमिंग एज ए खबर. खबर ठीक है, और फिर हम उस खबर को फर्दर ब्रेक डाउन करेंगे. कैसे? हम कहेंगे लन इज हर्फ नासबा, हर्फ नासिबातुल मुदारिया युजीरा फेल नासिबातुल मुदारिया नो फेलुन मुदारियुन फेलुन मुदारियुन मनसूबुन मनसूबुन फाइलुहु हुआ हुआ. नी क्या है? और इदाफा भी होगा नी. नी कैसे इदाफा होगा? फेल प्लस अटैच पे उन्होंने इदाफा होता है. एम बी एम बी एफ नहीं नहीं एम बी एफ नहीं होगा, ये होगा मफूलुन बिही. मफूलुन एग्जैक्टली मफूलुन बिही. फेल प्लस अटैच प्रोनाउन ऑलवेज अटैच प्रोनाउन गोइंग टू बी मफूलुन बिही. इसमें तो कोई 100% है, कोई है ही नहीं इसमें सेकंड राय. ठीक है, सो नी जो है ये मफूलुन बिही हो गया, मिनल्लाह जो है वो एम बी एफ हो गया, और आहदुन उसका फाइल हो गया. ठीक है, और ये अजारा युजीरू बन रहा है. कौन सा बाब बनेगा अजारा युजीरू? अजारा युजीरू असलमा तो नहीं है ये? असलमा क्यों? वाई क्योंकि ये आपको ये हमजातुल कता बिगेनिंग में नजर आ रहा है ना, ठीक, तो इससे पता चलना चाहिए कि ये असलमा बाब है. ओके, और ये यू बिगेनिंग जो होती है वो हमेशा बड़ी फैमिली की होती है, राइट? यू बिगेनिंग छोटी फैमिली में नहीं होगी, और असलमा बाब जो है वो भी यू से स्टार्ट होता है क्योंकि इसमें फोर लेटर्स हैं. ठीक है, क्लियर सो फार? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह. चले मूविंग ऑन. हाँ जी, वा अंजलना इलैका ज़िक्रा लितुबय्यिना लिन्नासी. पहले इसकी ट्रांसलेशन करें फिर इसको लेबल करें. हु इज रेडी? क्विकली. सो वा एंड आई थिंक आतिफा अंजल सेंट डाउन ना वी इलैका अपॉन यू ना की वजह से लग रहा है कि दिस इज ली इज हर्फ नासिबा एंड तुबज्जीना आतिफा अंजलना वी सेंट डाउन इलाइका अपॉन यू अंजलना फेल मुदारिया नो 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 सॉरी फेल मादी فائلوه نحن إليك ام بي اف الذكرى مفعول به لتبجينا لي حرف ناصب المضارع تبجينا تبجينا فعل مضارع تبجينا يا فعل مضارع للمنصوب فعل ها فعل مضارع منصوب لي मंसूब की रीजन भी बता देंगे कि क्यों मंसूब है. मंसूब बी लाम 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 कहीं भी कह सकते हैं या बी लाम भी कह दें मेरा ख्याल है. वैसे मंसूबुन बी ली बी लाम लिन नासी बी लाम ली कई
ठीक है, अगर पूरा बिलाम लिखाई, हाँ ओके बिलाम लिखाई एंड लिन नासी एम बी एफ. वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. ठीक है, ब्यूटीफुली डन. मे अल्लाह ब्लेस यू मोर इन दिस नॉलेज, और अल्लाह ताला हम सब के अमल में भी इस को लेके आए जो भी हम पढ़ रहे हैं समझ रहे हैं. ओके नेक्स्ट वन, कई नुसब्बिहा का कसीरा. टीचर मैं बताऊं जी गो अहेड. की हर्फे कई ना से बात, कई कई हर्फुन ना से बात उन मुजारी नुसब्बे का फेले मदारुन मंसूब मुसब्बिहा का फेले मदारुन मंसूबुन बाकी हर्फे तातील फालो नहानु का मफूल बही कसीरन मफूल और ये सिफा सिफत भी है ये मंसूब की और ये मफूल बही है या मफूल तादाद है तो मफूल मुतलक मफूल मुतलक या मफूल मुतलक में विल मेक मोर सेंस. एग्जैक्टली, ताकि हम तेरी तस्बीह करें कसरत से. वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह. शुक्रिया बहुत बहुत बारकल्लाहु फीकी. नेक्स्ट वन, वा इन्ना लन नदखुलाहा हत्ता यखरुजु मिन्हा. इन्ना आ गया राइट, तो कौन सा मैं करूं उसको? गो अहेड. जी वा इन्ना, इन्ना से स्टार्ट हो रहा है तो ये जो है जुमला है इस्मिया है. ठीक है, ये इस्मिया मुक्तदा जो इन्ना जो है इस्मिया है. लन नद खुला, नद खुला हा तो लन जो है मनसूबा नासिबतुन मनसूब है. ठीक है, तो ये फेल मदारे को जो है मनसूब कर रहा है यानी नद खुलू होना चाहिए था. तो अच्छा देखें, हमने स्टेप बाय स्टेप जाना होता है. आपने बोला कि इन्ना मुक्तदा है राइट. ठीक है, तो पहले पहले उसका बिग लेबल दे दें. सही है, ठीक है, फिर अच्छा, उसके बाद हम उसको फर्दर ब्रेक करेंगे. ठीक है, वह इन्ना जो है ये मुक्तदा हो गया, उसके बाद हरगिज नहीं दाखिल होंगे हम यहाँ तक के यखरुज मिन्हा. तो ये उसके बाद जो है ये खबर है कि हरगिज नहीं दाखिल होंगे. ठीक है, the whole thing. हाँ जी, हाँ ठीक है, अब इस खबर को हम फर्दर ब्रेक डाउन करेंगे. जी ठीक है, तो अब हम लन नद खुला हा जो है ये जो है लन ने इसको मंसूब कर दिया है. ये जो है मुदारे मंसूब हो गया. नद खुलू होना चाहिए था लेकिन ये है नद खुला हा लन की वजह से. ठीक है अच्छा, और नद खुलू जो है वो है फेल मुदारे और हा इसका प्रोनाउन है मफूल भी ही हो गया. वेरी गुड, ठीक है. हत्ता या खुरुजू, अच्छा अब ये हत्ता है ये भी जो है नासिबतुल मंसूबी कहते हैं ना, सही कह रहे हैं, हर्फ नासिबतुल मुदारे, हर्फ नासिबतुल मुदारे है जिसने इस फेल मुदारे को एक मिनट सॉरी मैं ये नहीं नहीं आप ठीक करवा दें, मुझे नहीं समझ में आता. देखें अगर आप हर्फी कह रही हैं ना, हर्फी नासिबतुल मुदारे तो ये हर्फी इसको क्या चीज हर्फी बना रहा है, ये कसरा क्यों आ रहा है इसके ऊपर, कोई रीजन नहीं है ना. जी तो फिर हम इसका मतलब है डिफॉल्ट एक स्टेट क्या होती है इस्म की, वो रफा हालत में होता रफा है, होता है तो फिर इसीलिए उसको रफा में रखें. ठीक है, हर्फु हर्फ ऑफ नासिबा. ठीक है, अब इसको जर कर दें क्योंकि हमें ये वो कहते हैं क्या कहते हैं नासिबाती हमें वो सॉरी यार इदाफा फ्रेगमेंट चाहिए राइट. हम कह रहे हैं हर्फ ऑफ नासिबातुल मदारे नासिबातिल मदारे. ठीक है, ठीक है, हर्फ नासिबा. ठीक, और ये हम इसको ती कसरा क्यों दे रहे हैं क्योंकि ये मुदाफिले ही है. ठीक है, नासिबा हर्फ नासिबातिल मदारे. ठीक है, ठीक है, ठीक है, हर्फ नासिबातिल मदारे हो गया. हत्ता तो हत्ता ने यखरुजू ना था तो इसको कर दिया यखरुजू. वेरी गुड, ठीक है, और मिन्हा जो है फेलो. अब अच्छा अब यखरुजू को कैसे लेबल करेंगे, यखरुजू को हम कहेंगे मुदारे मंसूब भी कह सकते हैं हम इसको. फेलू मुदारियुन मंसूबुन बी बी हत्ता. ठीक है, फेलुन मुदारे मंसूबुन बी हत्ता. वेरी गुड अल्हम्दुलिल्लाह. जी और मिन्हा, मिन्हा को हम जार मजरूर होगा मुतालिक बिल फेल भी कर सकते हैं.
यस yes, यही होगा और क्या होगा, ठीक है एमबीएफ है ये हमारा, जी। तो ठीक है इसमें इसकी माशाल्लाह। ट्रांसलेशन ये है कि और बेशक हरगिज नहीं दाखिल होंगे हम उसमें, यहाँ तक के यखरुजून, हम ना निकाल दे मिनहा नो नो नो, उसे, यखरुजू हम तो नहीं है इसमें। यखरुजू जी हाँ यखरुजू में हम तो नहीं है ना, नहीं नहीं हाँ इसमें हत्ता यहाँ तक के निकाल दें उन, ठीक है हत्ता के वो खुद मिनहा, निकल जाएं मिनहा उसमें से, यहाँ तक ठीक के है वो निकल जाए, ठीक है खुद ब जी, खुद वो यहाँ एग्जिट तक हो के वो जाएं निकल वहां से, वहां से, जी ठीक है। ये बनी इसराइल, दे वर सेइंग टू जी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, जब उन्हें कहा था कि तुम फाइट करो इन लोगों से, हाँ, तो उन्होंने कहा जब वो उन्होंने निकल कहा कि जाएंगे नहीं, तो वहां जाएंगे जी। या एग्जैक्टली उन्होंने कहा कि नहीं, वो बहुत टायरेंट लोग हैं और हम तो उनसे नहीं लड़ेंगे, और हम उस वक्त तक इस करिया के अंदर नहीं एंटर होंगे जब तक वो खुद नहीं निकल जाते। जी जजाक वही है कि माशाल्लाह ब्यूटीफुली डन, थैंक यू। लुक लाइक यू गाइस आर गेटिंग द कॉन्सेप्ट। और इराब जो है ना, ये इट्स लाइक ए वेरी एडवांस, ठीक है। अगर आप लोग जी ये माशाल्लाह ये कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह, इसके दो नफल बनते इंशाल्लाह हैं शुक्राने के, ठीक इंशाल्लाह है। जी, मैं हाँ करती हूँ नेक्स्ट मंथ। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकरतुकुम इट इज फेले मादी फाइलहू हिया, कुम इज अटैच अच्छा, अब प्रोनाउन। यहाँ पे देखें, इन्होंने भी थोड़ा सा वो गर्रत कुम अमानी हो, लेकिन आप अगर मेरा ख्याल कुरान पाक में देखेंगे तो ये होगा वगर्रत कुमुल, ठीक है, क्योंकि उसकी फ्लुएंसी की वजह से यहाँ पे उसको दमा देने की जरूरत है, आई सी राइट या राइट लेकिन आप लोगों को पता एंड होना चाहिए एज ए अरेबिक स्टूडेंट के ये कुमू कोई कोई वर्ड नहीं होता, ये एक्चुअली कुम ही है, लेकिन ये फ्लुएंसी की वजह से उसको कुमुल बनाया गया। कुमल बना दिया। सो फेले मादी फाइल हो हिया अटैच प्रोनाउन वेरी मकूल गुड। अल्लामानी गर्रा इज लाइक गर्रा तक हिया है, तो अब हम आउटसाइड दुआ देखेंगे। तो माशाल्लाह अल्लामानी इसमें मरफू है, पहला इसमें अमानियो, मरफू है अमानी अला अमानी, तो ये अमान आउटसाइड दुआ अमानी होती है, लाइक योर अजम्पशन, जैसे हमारी अजम्पशन है कि अल्लाह ताला बहुत गफूर और रहीम है तो बस हम तो जन्नत में ऐसे ही दाखिल हो जाएंगे, राइट। तो ये राइट हमारी क्या है, अमानी है, एक फॉल्स होप है। अमानी कहते हैं कि अमानी किसी फॉल्स होप को जो हमने खुद से अजम्पशन बना ली है, तो यही है अमानी उनके पास होती थी। बनी इसराइल भी यही थिंक करते थे कि हम बिलवड हैं और अल्लाह ताला हमें कभी भी अमानी पनिश नहीं करेंगे। ओके। हत्ता हत्ता इज हर्फे हर्फुन नासिबतुल मदारे एंड जा इस फेले मादी फाइलहू हुआ, बट इट इज पास्ट टेंस, सो हत्ता इज नॉट गोइंग टू अफेक्ट इट। वेरी गुड। अम्रुल्लाही मुदाफ मुदाफिलेही एंड लेकिन दिस मुदा इज मुदाफिल ही तो है, लेकिन दिस इज अमरू, ये क्या कहते हैं, ओ रफा ओके रफा या इस या क्या या कर रहे हैं यहाँ पे, आउटसाइड एग्जैक्टली डूअर हो जाएगा, ठीक अमरू है। तो है ये या इसका फाइल फाइल ऑफ फाइल हो जा जा है। जाएगा। आई सी। हाँ जी, अभी तो इसकी ट्रांसलेशन कैसे होगी? इसकी ट्रांसलेशन ये होगी कि योर विशफुल थिंकिंग, आपकी जो आजुए तमन्नाएं थी बेकार किस्म की, उसने तुम्हें धोखे में डाला रखा यहाँ तक कि अल्लाह का हुक्म आ गया। अल्लाह का हुक्म आ गया, मीनिंग तुम्हारी डेथ हो गई, तुम अपनी कब्रों में चले गए, या वैसे कोई अजाब आ गया, राइट। तो ये यहाँ पे अमर जो है वो किसी कमेंट की मीनिंग में नहीं है, बल्कि अमर यहाँ पे या किसी पनिशमेंट की सूरत में भी हो सकता है, या मौत की सूरत में भी हो सकता है, ठीक है, या फिर रोजे क्यामा जो एस्टेब्लिश हो गई उसके लिए भी ये यूज किया होता है वर्ड कुरान पाक में, ठीक है। अच्छा, इसमें अच्छा एक मेरा क्वेश्चन था जी कि हत्ता जो है, एक तो हर्फ नासिब नासिबतुल मदारे भी है, बट इट इज हर्फ जर है, तो अगर ये हर्फ जर है, बिकॉज राइट नाउ इट इज नॉट अफेक्टिंग जा, तो अगर हर्फ जर है तो फिर उसका मजरूर होना चाहिए। तो जा अम्रुल्लाही फेले फेले ये जो है फेले नहीं, अगर मदार। हत्ता देखें, अगर आप उसको एज ए हरफू जर देख रही हैं ना,
तो हत्ता के बाद आपको इसम नजर आना चाहिए. जा इज नॉट इसम. या जा, या दैट वाज माय क्वेश्चन तो कि इसलिए पूरा आप जा इसको आज। अक्सर नहीं कहेंगे. ये जो है ना वो हर्फ़ नासिबतुल मुदारिया ही होगा, अच्छा लेकिन क्योंकि वो इफेक्ट नहीं कर सकता मादी को, तो इसलिए जो राइट, है ना वो इफेक्ट नहीं हो रहा. ओके, तो यहाँ पर इसको हर्फ जानी कंसिडर करेंगे। ओके थैंक यू। हर्फ़ जर अगर आप कंसीडर करें तो आपको फौरन पहले ये चेक करना होगा कि वहां पे इसम होना चाहिए, क्योंकि जार मजरूर के दरमियान तो लॉन्ग डिस्टेंस भी नहीं होता ना, तो वो तो साइड बाय साइड होते हैं. जा मजूर, या एक्चुअली आई वाज जस्ट थोड़ी सी रिसर्च कर रही थी मैं, तो जा अम्रुल्ला ही जुमला या जुमला फेलिया है, तो वो जो है पूरा का पूरा फी महले जर उन्होंने कहा कैन बी मजरूर और फत्ता, तो आई वाज लिटिल कंफ्यूज यू नो। अच्छा ये है ग्रामर कि उसमें मैंने राइट तो राइट राइट, चेक आई नहीं किया. चेक कपल ऑफ प्लेसेस एंड आई अगर वाज हाँ अगर है तो फिर उन्होंने, आपको पता है इराब के डिफरेंट वे होते हैं करने के, जी राइट? जी जी तो अगर उन वो इसको जार मजरूर सेंस में ले रहे हैं जी जी अंटिल द कमांड ऑफ अल्लाह सुभान अल्लाह के, आई डोंट आई आई नीड टू डबल चेक इट कि जी जी अगर सब ले रहे हैं या जस्ट फ्यू ने लिया है या डिफरेंट, क्योंकि डिफरेंट वे होते हैं अराब अराब राइट करने के. एग्जैक्टली, जी जी तो वी कैन सी जी जी थैंक यू। यहाँ पे क्या लिखा है. नोटिस दैट हत्ता इज फॉलोड बाय फेल मादी. तो उनका पॉइंट यही है कि फेल मादी है और वो फेल मादी को इफेक्ट नहीं करेगा, राइट? तो इसीलिए हमें यहाँ जी पे जी इफेक्ट जी नजर जी नहीं आ रहा यहाँ पे. जी तो इट मीन्स के यहाँ पे उन्होंने इंडिकेशन तो दे दी है कि इट्स नॉट हर्फ जर, जी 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 ठीक है, क्योंकि फेल के इससे पहले आ रहा है. जी लेकिन थैंक यू। वो डिफरेंट, हमारा तो अभी इतना कोई नॉलेज नहीं है ना, तो जो स्कॉलर्स ग्रामेरियन है तो वो डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं आया को, बैकग्राउंड की वजह से और वो सारा, तो फिर वो इसीलिए थोड़ा सा इराब में डिफरेंस आ जाता है. जी अच्छा अब यहाँ पे ये सारा मैंने कुछ वर्ब्स लिख दी हुई हैं. बैयना बन जाता है युबैनु, ठीक है. ये अल्लामा युअल्लिमु पैटर्न हो गया. दाखला, इसको अगर मैं पूछूं ये कौन सा वो बनेगा, फैमिली वन बनेगी या बिग फैमिली बनेगी? फर्स्ट फैमिली आई और थिंक फैमिली वन. फैमिली वन. जब भी आप जस्ट थ्री रूट लेटर देखेंगे तो वो फैमिली वन है, ठीक है. अगर कोई चीज एक्स्ट्रा हमें नजर आती है, जैसे अखराजा में हमें ये खा रा जीम आर द रूट लेटर और उसके अलावा ये हमें एक्स्ट्रा लेटर नजर आ रहा है, तो तब ये बड़ी फैमिली में काउंट हो जाएगा, ठीक है. तो दाखला यदखुलू ये फैमिली वन बनती है. और कौन सा बाब बनेगा? नसरो. नासरा यंसुरु, वेरी गुड. अखराजा युखरिजु ये कौन सा बाब बन गया? अस्सलाम असलमा युस्लिमु, वेरी गुड. गर्रा या गुर्रु, अब ये गर्रा हमें दो लेटर नजर आ रहे हैं बट एक्चुअली ये तीन है, तो ये भी फैमिली वन बनेगी, ठीक है. फैमिली और फिर इसको फैमिली वन में ये कौन सा बाब बनेगा, उसको चेक करने के लिए आपको क्या देखना होगा, इस लेटर के फर्स्ट लेटर के रू उसको हरकत को चेक करना होगा. गर्रा बन रहा है या गुर्रु, ये ऊ साउंड आ रही है, तो कौन सा बाब बनेगा? नसरा. नासारा यंसुरु, लेकिन क्योंकि ये रेगुलर नहीं है तो इस वजह से ये थोड़ा सा डिफरेंट इसकी कंजुगेशन होगी. फिर उसके बाद जा बन जाता है या जी ऊ, कौन सा बाब बनेगा ये? ये दर्दाबा यद्रिपु हो जाएगा। वेरी गुड. दाराबा यद्रिबु, माशाल्लाह. अभी हमने सर्फ स्टार्ट नहीं की लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को एक सेंस डेवलप हो गई है उसकी. आई एम हैप्पी अल्हम्दुलिल्लाह. हाँ जी अब होमवर्क वन को देख लेते हैं. ये भी आप लोग खुद करेंगे, ठीक है. मैं जस्ट उसको सुनूंगी और असिस्ट करूंगी आप लोगों को. सो द फर्स्ट वन इज वा इज कुल तुम या मूसा लन नसबिरा अला तुआमिन वाहिदिन. नाउ जिस जस्ट एक चीज मैं यहाँ पे जो अभी हमने नहीं सीखी वो थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर दूं, इवन दो हम इसको इंशाल्लाह करेंगे दोबारा डिटेल में. इज, ठीक है, एक वर्ड आप कुरान में देखते हैं इज,
और एक देखते हैं इजा, ठीक है। इज क्या होता है? इज जो है ना, ये आप उज़्कुरू से याद रखें इसको। सो उज़्कुरू मीन रिमेम्बर व्हेन, ये हमेशा जब भी इज आता है ना उसके पीछे इम्प्लाइड होता है उज़्कुरू, तुम सब इस उसको याद करो। अब याद किस चीज को किया जाता है? कोई इवेंट जो ऑलरेडी हो चुका हो, पास्ट में हो चुका हो, राइट। तो इज जो है ना वो एक पास्ट के इवेंट को हिंट कर रहा होता है। इसकी हमेशा क्या करता है? पास्ट के इवेंट को रिमाइंड करवा रहा होता है। और इजा जो होता है ना वो उसके मीनिंग वैन में आते हैं। बेसिकली इसको भी हम वैन ही कहते हैं, रिमेम्बर वैन, ठीक है। ये भी वैन के मीनिंग में ही ले रहा है। और जब हम वैन कह रहे हैं तो फिर ये कौन सी कैटेगरी में आएगा? इसम की, इसम की कौन सी कैटेगरी आ रही, बन रही है जब हम वैन कह रहे हैं? वैन किस चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है? टाइम, टाइम को, ठीक है। वैन जो है वो टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है। और टाइम को अगर रिप्रेजेंट कर रहा है तो हमें कौन, क्या टर्म इसके लिए यूज करेंगे हम? ज़र्फ़े ज़मान। वेरी गुड, ज़र्फ़, ठीक है। तो ये इज या इज़ा जो है ये दोनों ज़र्फ़ के उसमें आते हैं, कैटेगरी में। अब ज़र्फ़ जब आता है तो हमें क्या रिक्वायर्ड होता है? मुदाफ़ इलैही। एग्जैक्टली, हमें मुदाफ़ इलैही रिक्वायर्ड होता है। अब यहाँ पे देखें, वा इज रिमेम्बर व्हेन कुल तुम सब ने कहा, या मूसा, ओ मूसा, लन नस्बिरा अला तुआमिन वाहिदिन। तो बेसिकली ये होल स्टेटमेंट, एक तो फर्स्ट थिंग हमें मकूलुल कौल नजर आ रहा है, राइट। है मकूलुल कौल यहाँ पे? कहाँ से स्टार्ट हो रहा है मकूलुल कौल? कुल तुम, कुल तो वो हो गया ना, कुल तुम, तुमने कहा, तो वो तो मकबूल कौल नहीं है ना। क्या कहा वो? वो पूरा जो है ना ये मकबूल कौल हो गया, एक तो लेबल ये हो गया, ठीक है। तो हाँ, इस जो है वो आप इसको कहेंगे जर्फ, राइट। और अब बाकी सारा जो है ना वो कुल तुम को आप उसको जो हम अभी वो देख रहे हैं कि ये हमारा मुदाफिले ही बन रहा है। कुल तुम क्या बन गया? मुदाफिले ही बन गया, इवन दो ये जुमला फेल ही है, राइट। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब हम इतने बड़े हो गए हैं कि ये सारी चीजें हमें समझ में आने लगे हैं, राइट। तो इस को जो है वो मुदाफिले ही चाहिए और वो कुल तुम उसका मुदाफिले ही है। वाइज कुल तुम, और जब तुम सब ने कहा, फिर क्या कहा? या मूसा, या जो है वो हर्फ निदा होता है, राइट। और या के बाद कोई, किसी को याद है? अगर मैं कहूँ या प्रॉपर, या ज़ैदुन कह सकती हूँ? नहीं, लाइट बुल रहा है या के बाद। क्या कहूँगी? या ज़ैदु, या ज़ैदु। वेरी गुड, या ज़ैदु, ठीक है। तो या के बाद जो है ना, या को कहते हैं हर्फ निदा, और ये ज़ैदुन, ज़ैदू जो है वो मुनादा है, ठीक है। क्या है इसको, क्या टर्म यूज करते हैं? मुनादा। मुनादा मीन जिसको पुकारा जा रहा है, जिससे बात की जा रही है। तो या हर्फ निदा, ज़ैदू जो है वो मुनादा हो गया। अच्छा, अब जब हम किसी को कॉल कर रहे होते हैं, अगर तो वो जस्ट एक सिंगल इसम को हम कर रहे हैं, तब तो वो हम उसको ऊ साउंड दे सकते हैं, वो रफा वर्जन दे सकते हैं। लेकिन अगर हम इदाफा फ्रेगमेंट को कॉल कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं या बनी इसराइल, कुरान पाक में यूज होता है या बनी इसराइला, राइट। अब इसमें ये बनी का क्या स्टेटस है? क्या स्टेटस है ये रफा? ओ चिल्ड्रन ऑफ इसराइल। लेकिन स्टेटस क्या है बनी का? बनीना है ये, राइट। बनूना, बनीना, बनीना,
राइट, बनूना या बनू, अगर हम सिर्फ बेटे कहते ना, या बनू भी कह सकते थे हम, या बनूना, राइट, मुस्लिमूना उसका रफा वर्जन, लेकिन जब हम कह रहे हैं बनी इसराइल, चिल्ड्रन ऑफ इसराइल, तो अब हम उसको रफा वर्जन नहीं उसका ले सकते, हमें उसका कौन सा वर्जन लेना, नसब वर्जन लेना, ठीक है, नसब वर्जन जब हम उसको ले रहे हैं, और फिर आगे भी वो इदाफा फ्रेगमेंट बन रहा है, इस वजह से ये नून जो है वो ड्रॉप किया गया है, और इसको बनी हम इसको कह रहे हैं, या बनी इसराइल। यानी उस्ताद अनिता वाला या आया तो नून नसब के हालत में होगा जी, अगर हम उसको इदाफा फ्रेगमेंट को कॉल कर रहे हैं तो। इदाफा भी होना चाहिए। ओके, रेगुलर एक इस्म को, जैसे अभी मैंने एग्जांपल थी या ज़ेइदू, मैंने यहाँ पे या ज़ेइदा नहीं बोला, राइट, या ज़ेइदू ओ ज़ेइद, लेकिन अगर मैं आगे ज़ेइद के साथ क्या मैं बोलूं, अगर मैं कहूँ या ज़ेइदा और फिर उसके कोई उसकी कोई चीज बनाए, फॉर एग्जाम्पल किस चीज को बुलाया जा सकता है, ज़ेइद के, ज़ेइद के बेटे को, बिनते ज़ेइद, नहीं लेकिन वो फिर वो बिन्त होगा ना, वो मुनादा, मैं ज़ेइद के साथ ज़ेइद को मुदाफ बनाना चाह रही हूँ और उसका मुदाफिल ले ही, या ज़ेइदा, ज़ेइद की कौम भी कर सकते हैं, कौम उनकी ज़ेइद, हाँ, तो अभी इसको मैं ज़ेइदा बोलूंगी, या ज़ेइदा कौमिन, ओ ज़ेइद की कौम, ठीक है। तो ये क्या, बेसिकली जब भी हम इदाफा फ्रेगमेंट को कॉल कर रहे हो, उसके साथ या लगा रहे हो, तो वो जो मुदाफ हमेशा होगा ना, वो हमारा नसब वर्जन में होगा, ठीक है। अब यहाँ पे या मूसा क्या वर्जन होना चाहिए, यहाँ पे या मूसा का कोई बताएगा, या मूसा यहाँ पे क्या वर्जन है उसका, क्या स्टेटस है? तो ये फिर इट शोज के हम वन पर्सन को कॉल कर रहे हैं ना, तो मंसूब हो गया। हाँ, नहीं मंसूब नहीं, ये इसको हम नॉन फ्लेक्सिबल है ना, नॉन फ्लेक्सिबल है, फिर हम इसको रफा वर्जन ले सकते हैं ना। अभी मैंने या ज़ेइदू की एग्जांपल ही दी, ठीक है, या मूसा, तो जो ये यहाँ पे मूसा रफा वर्जन, रफा वर्जन, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ पे मैं मूसा की किसी चीज को कॉल कर रही हूँ ना, तो मूसा यहाँ पे मुदाफ अगर बन जाए और उसकी किसी चीज को कॉल किया जा रहा हो, यानी वो इदाफा फ्रेगमेंट को हम कॉल कर रहे हो, तो फिर मूसा जो है ना वो नसब वर्जन में होना चाहिए। दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू टेल यू गाइस, ठीक है। ये हमने किया था मेरा ख्याल है जब शायद इदाफा कर रहे थे या कुछ कहीं बीच में ये मेंशन हुआ था, तो नहीं हुआ था, नहीं, अच्छा ये, अच्छा ऐसे देखें, ठहरे मैं कोई ब्लैंक को देखती हूँ। हाँ जी, अगर मैं कहूँ या इसराइल, ठीक है, या इसरा, अब ये तो खैर पार्टली है, तो इसराइलू तो ये या ले सकते हैं, राइट, इसराइल, इसराइलू और इसराइला, राइट, ये दो वर्जन इसके हैं। तो मैं यहाँ पे कह रही हूँ या इसराइलू, ठीक है, और फिर मैं इसको कहूँ नहीं, एक इसके बजाय, अच्छा अगर मैं कहूँ, मुझे एग्जांपल भी नहीं अब समझ में आ रही जल्दी से, अगर हम कहें या बनून, मूसा का भाई बोल सकते हैं, आशो या, हाँ मूसा का भाई, या सो या मूसा, ओके लेट्स गो विद दैट एग्जांपल, लेकिन वो फिर उसका भाई पहले आएगा ना, अखू मूसा होना चाहिए ना। अगर हम कहें या अखू,
सॉरी या अहू ओ ब्रदर, ठीक है मैं कह सकती हूँ या अहू ओ ब्रदर, यहाँ पे मैं रफा वर्जन यूज कर रही हूँ, क्यों, क्योंकि ये जस्ट वन इसम है, लेकिन जैसे ही मैं इस इसम को मुदाफ बनाऊं और यहाँ पे मैं इदाफा कंस्ट्रक्शन इसकी कर दूं तो फिर ये अखू नहीं बोल सकते, फिर ये अखा हो जाएगा. फॉर एग्जाम्पल या ब्रदर ऑफ मूसा, राइट, सो या अखू मूसा अगर मैं यहाँ पे कहती हूँ तो अब यहाँ पे ये अखू नहीं रहेगा बल्कि अखा हो जाएगा, या अखा मूसा. कुछ हुआ या और कंफ्यूज हो गया, समझ आई क्या? नहीं जी उस्ताद समझ में आ गई. जब भी इसको हम मुदाफ बनाए, मुदाफिल है, मुदाफ मुदाफिल होगा, जब ये मुदाफ बनेगा तो ये बस फिर नसब हो जाएगा, रफा. हाँ जी, जो ये मुनादा जो होता है ना, फिर मुनादा जो हमेशा फिर नसब में होगा, मुनादा मंसूब होगा कब, जब वो इदाफा फ्रैक्मेंट. ठीक है, ठीक है, या यहाँ पे हर्फ निदा हो गया, अखा जो है वो उसका मुनादा हो गया, मुनादा मंसूब, और ये मूसा जो है वो उसका बेसिकली मुदाफिल ही है. ठीक है, ओके. हाँ जी, वाइज कुल तुम या मूसा, हु इज रेडी? कोई करेगा या इसको मैं कर देती हूँ, क्योंकि इसमें इस इन दो नेक्स्ट में हमने अल्लज़ीना वाला कॉन्सेप्ट भी थोड़ा सा वो करना, तो चलें लेट मी डू इट. इज के लिए हमने क्या कहा कि ये ज़र्फ है, राइट? अगर ये ज़र्फ है तो इसका मुदाफिल ही कहाँ है, कुलतुम, ये इसका मुदाफिल ही हो गया. और फिर हमें कौन सी टर्म यूज करनी है, फी महली जर, क्योंकि मुदाफिल ही को जर होना है, राइट? तो इस जो है आप इसको कहेंगे कि ज़र्फ जमा एंड कुलतुम उसका मुदाफिल ही. फिर या मूसा, और फिर ये सारा जो है ये या मूसा लन्नास्फिरा बेसिकली ये मकूलुल कौल फी महली नसब भी है, मफूलुन भी ही है ये. ठीक है, तुम सब ने क्या कहा वो बात हो रही है. फिर उसके बाद हम उसको फर्दर ब्रेक डाउन करेंगे, हम कहेंगे या मूसा, या इस हर्फ निदा, मूसा जो है वो उसका मुनादा हो गया, लन नस्बिरा, लन हर्फ नासिबातुल मुदारिया, नस्बिरा फेलुन मुदारियुन मनसूबुन बी लन, लन की वजह से वो मनसूब है, और फाइलुहु नहनु. जब हम ये मनसूब और मज़ूम के चक्कर में आते हैं तो हम फाइल उस भूल ही जाते हैं कि फाइल को भी मेंशन करना, तो उसको भी कहीं एडजस्ट करना, बेशक लास्ट में कर दें. ठीक है, सो फेलुन मुदारियुन मनसूबुन बी लन फाइलुहु नहनु, ये ऊपर मैंने लिखा हुआ है. फिर उसके बाद अला तामिम वाहिदिन क्या हो जाएगा, अला हर्फु जर है, तामिम जो है वो उसका इसम मजरूर हो गया, तामिम वाहिदिन ये हमारा मौसूफ सिफा फ्रेगमेंट बन गया, तो ये पूरा एमबीएफ बन गया. और इसकी ट्रांसलेशन कैसे होगी, और जब तुम सब ने कहा ओ मूसा हम हरगिज सबर नहीं करेंगे अला तामिम वाहिदिन एक ही किस्म की खाने पे या फूड पे. ठीक है, नेक्स्ट वन इन्ना लज़ीना. नाउ इन्ना जो है वो हमें पता है हर्फ़ नसब है, हर्फ़ नसब है तो उसको इसम रिक्वायर्ड है जो कि मंसूब होना चाहिए, अल्लज़ीना इज नॉट गोइंग टू शो अस. ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम उसको कंसिडर करेंगे ओके इन्ना लज़ीना, क्योंकि मोस्टली जब जहाँ भी इन्ना के साथ अल्लज़ीना आएगा तो बेसिकली वो उसका इसम ही बन रहा होता है. सो इन्ना लज़ीना इंडीड दोस. ठीक है, अब अल्लज़ीना इसम उसूल है, ये हम डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन अभी मैं बस थोड़ा सा एक्सप्लेन करूँगी क्योंकि कुरान पाक में बहुत ज़्यादा यूज हुआ है ये, तो हमें थोड़ा सा आइडिया होना चाहिए. जब ये इसम उसूल आता है ना तो क्या होता है, उसके बाद अल्लज़ीना और ये सारे जो इसम उसूल हैं ये थोड़ा सा एम्बिगुअस होते हैं, सेंस को कंप्लीट नहीं करते अनलेस इसके साथ कोई चीज़ आए. फॉर एग्जांपल अगर मैं जस्ट कहूँ बेशक वो सब इन अल्लज़ीना
indeed those who. अब those who, अब मजीद कोई those who की explanation हमें चाहिए जिससे हमें पता चले कि हम क्या और यानी किस बारे में उनके मुतालिक बात हो रही है, right? तो उनका जो एक sense है वो complete नहीं है unless उसके साथ मजीद information दी जाए, और वो जो मजीद information अल-लज़ीना को required होती है वो basically उसको कहा जाता है कि वो उसका सिला है. सो अल्लज़ीना या ऑल ये सारे जो इस्म मौसूल हैं अल्लज़ी अल्लज़ीना और मा मन राइट और इवन अल्लती राइट फेमिनिन वर्जन उसका, तो ये सारे जो हैं वो इस्म मौसूल जो हैं इनको एक सिला रिक्वायर्ड होता है, और वो सिला एक कंप्लीट सेंटेंस भी हो सकता है और वो सिला जो है यानी फ्रेगमेंट भी हो सकती है, लेकिन बेसिकली जो है ना वो उसके सेंस को कंप्लीट कर देता है. तो अल्लज़ीना या कोई भी इसका मौसूल प्लस उसका सिला मिलके एक कॉन्सेप्ट को कंप्लीट कर देते हैं, तो वो एक बेसिकली एक सेंटेंस सेंटेंस कंप्लीट हो जाना चाहिए उसके बाद. यस तो अच्छा अब देखते हैं इसकी एग्जांपल में यहीं पे देख लेते हैं. इन्ना लज़ीना, इन्ना हर्फ़ नसब मैंने बोला, अल्लज़ीना उसका वो हो गया इस्म हो गया. नाउ अल्लज़ीना को क्या रिक्वायर्ड है, सिला रिक्वायर्ड है. अब उसका सिला कहाँ पे है, तदउना मिन दूनिल्लाही, इंडीड दोस यू ऑल कॉल मिन दूनिल्लाही अदर देन अल्लाह. ठीक है, तो अब ये अल्लज़ीना को मजीद एक्सप्लेन कर रहा है. सेंटेंस कंप्लीट आई शुड नॉट से क्योंकि अभी मजीद मजीद उनकी इंफॉर्मेशन या उनके बारे में बात हो रही है कि इंडीड दोस जो तुम सब कॉल करते हो अल्लाह ताला के अलावा, व्हाट अबाउट देम. ठीक है, उनके बारे में अभी नहीं यखलुकु वो आगे बात आ रही है, लेकिन सिला में हमारा यहीं पे आ रहा है. तो बेसिकली अल्लज़ीना को अल्लज़ीना समटाइम्स डिस्क्राइब कर रहा होता है किसी चीज को, और उसकी डिस्क्रिप्शन जो है वो बेसिकली सिला होती है. ठीक है, तो क्या हुआ, बॉटम लाइन क्या है कि इसम मौसूल तमाम इसम मौसूल उनको एक स्टेटमेंट या मजीद इंफॉर्मेशन रिक्वायर्ड होती है, और उसको हम सिला का नाम देते हैं, और सिला का कोई सिला का कोई जो है वो स्टेटस नहीं होता. जैसे हम कहते हैं कि हर्फ़ जर है राइट, और उसके साथ जब इसम मजरूर आता है तो उसका स्टेटस जर होता है, या हर्फ़ नसब है उसके साथ जो इसम रिक्वायर्ड होता है उस वो मंसूब होता है राइट, लेकिन सिला के लिए कहा जाता है कि उसका कोई स्टेटस नहीं है. ला महल्ला लहा फिल इराब, क्या वर्ड यूज होता है आप ये ग्रामर बुक्स में जहाँ पे ये इराब बुक्स देखेंगे ना उसमें ये टर्म आप ये देखेंगे, ला महल्ला लहा उसके लिए कोई महल नहीं है, कोई प्लेस नहीं है फिल इराब, इराब में. ठीक है, यानी इराब में उसको कोई यानी वो नहीं दिया गया कि ये नसब होगा या रफा होगा या ठीक है फिल इराब, यानी कि वो कुछ भी कोई भी फ्रेगमेंट कोई भी चीज हो सकती है. साज़ा हम ये कह सकते हैं कि अल्लज़ीना जो है इसमें मौसूल के बाद जो मालूमात दी जाती है वो उसका सिला कहलाती है. हाँ जी, लेकिन ये हमें चेक करना पड़ेगा कि सिला कहाँ पे एंड हो रहा है. ठीक है, ठीक है, ये चेक करना होता है कि सिला कहाँ पे एंड हो रहा है, क्योंकि आप अब यहाँ पे देख रहे हैं कि ये पूरा तदउना मिन दूनिल्लाही, फिर उसके बाद लई यखलुकु ज़ुबाबन वला विजतमाउ. अब हम सारी चीज को पूरी उसको सिला नहीं ले सकते, सिला जो है वो तदउना मिन दूनिल्लाही पे खत्म हो रहा है. ठीक है, और फिर मजीद बात हो रही है, टॉपिक वही है, लेकिन अल्लज़ीना का जो सिला के साथ ताल्लुक है वो सिर्फ इतने हद तक बन रहा है. तो वन मोर टाइम, इन्ना हर्फ़ नसब, अल्लज़ीना इस्मु इन्ना, अल्लज़ीना इज इस्म मौसूल, तदउना मिन दूनिल्लाही इज सिलातुल मौसूल.
टर्म क्या यूज होती है इसके लिए, सिला। सिला का मतलब होता है कनेक्शन और कनेक्ट। सिलातुल मौसूल यानी कनेक्शन विद, हम उसको इसम मौसूल कह रहे हैं ना, अल्लज़ीना, ये सारे इसम मौसूल हैं, तो ये उसका उसके साथ उसका कनेक्शन है, ठीक है। सिला इज कनेक्टेड विद इट बेसिकली। तो अब अल्लज़ीना, ये तमाम इसम मौसूल और उसका सिला, बेसिकली ये वन बकेट होते हैं। अगर ये वन बकेट हैं तो मुझे बताएं कि इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाही, इसका बिग लेबल क्या बनेगा? मुब्तदा हो जाएगा ये सब। एग्जैक्टली, जज़ाकअल्लाह खैरन कसीरा। सो ये पूरा जो है इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाही, ये पूरा बिग मुब्तदा बन गया, ठीक है। और सेंस भी आप देखें, क्योंकि मुब्तदा क्या होता है, मेन सब्जेक्ट होता है सेंटेंस का, राइट। तो इंडीड दोज यू ऑल कॉल मिन दूनिल्लाह, अब ये तद उना किसकी बात हो रही है? माबूदों की। हाँ जी, एग्जैक्टली, ठीक है। माबूद, तुम सब उनको कॉल करते हो मिन दूनिल्लाह अदर देन अल्लाह, राइट। तो ये अल्लज़ीना माबूद की बात हो रही है, और तद उना भी उन्हीं उसी की बात हो रही है, राइट। इन्नल लज़ीना तदऊना मिन दूनिल्लाही, और तो ये पूरा का पूरा, अब उनके बारे में क्या है वो उसकी बेसिकली खबर बाद में आ रही है, लेकिन ये उसका मेन सब्जेक्ट है कि जिन चीजों को या जिन माबूदों को तुम कॉल करते हो अल्लाह ताला के अलावा, और फिर उसकी खबर है लन यखलुकु ज़ुबाबन वला विस्तमाउ लहू, तुम दे डिड नॉट। अब ये यखलुकु में जो हुम है वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है? अगेन माबूद को, राइट। इन माबूदों ने लई यखलुकु ज़ुबाबन, उन्होंने तो एक मक्खी भी नहीं बनाई, अल्लाह सुभान व तआला कह रहे हैं। वाला विज तमाऊ, और ये वाला विज बेसिकली लऊ है ये, ठीक है, लेकिन फ्लुएंसी की वजह से यहाँ पे कसरा उसको दिया गया, लऊ, ठीक है। इवन दो, लव क्या मतलब होता है, ये भी शर्त के उसमें आता है कैटेगरी में, कि इवन दो वो सब इकट्ठे भी हो जाए ना, सब मिलके, अल्लाह ताला चैलेंज दे रहे हैं यहाँ पे कि एक बंदा नहीं, सब के सब मिलके भी अगर कोशिश करें तो वो एक मक्खी भी क्रिएट नहीं कर सकते, सुभान अल्लाह, ठीक है। तो ये देखें, आज हमने इतना बड़ा मुब्तदा सीखा कि ये कैसे बन जाएगा। तो अल्लज़ीना या कोई भी इसका मौसूल जब भी आएगा तो वी आर लुकिंग फॉर सिलातुल मौसूल, और फिर हमें चेक करना होगा कि सिलातुल मौसूल एंड कहाँ पे हो रहा है, और अगर वो, और फिर जैसे ये इस केस में ये इन अल्लज़ीना ये हमारा मुब्तदा बन रहा था, तो वो पूरा हमारा मुब्तदा बन जाएगा। और ये अल्लज़ीना और इसम मौसूल दे कैन प्ले एनी रोल, वो मफूल भी हो सकते हैं, वो जो है ना वो फाइल भी हो सकते हैं, और दे कैन बी एनीथिंग बेसिकली, जार मजरूर भी हो सकते हैं इवन, ठीक है। तो उसके लिए वो हमें फिर चेक करना होगा, क्योंकि इसम मौसूल और सिला वो हमेशा एक ही बकेट में जाएंगे। क्लियर है ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को? इंशाल्लाह ये हम डिटेल में करेंगे, लेकिन अभी जस्ट ऐसे हल्का सा आप लोगों को टच दिए। थर्ड वन मैं ट्राई करूं सिस्टर? या गो अहेड। इन्नल इन्नल लज़ीना अशरु अल कुफ्रा बिल ईमानी, तो इन्ना जो है हर्फ नसब है, अल लज़ीना जो है ना इसमें इन्ना भी है और इसमें मौसूल भी है। Very good. अब इश्तरु अल-कुफ्रु अल-ईमानी, इश्तरु जो है फेले मादी, फाइलु हुम है, अल-कफ्रु इसका नसब है, मफूल है, बिल ईमानी जार मजरूर है, और ये सारा के सारा इसका मफूल बीही और एम्बिके बन गया। तो इश्तरु कफ्रु बिल ईमानी, ये जो है सिलातुल मसूल होगा, एक बकेट है। Very good. अच्छा, हम क्या कर रहे हैं, हम जस्ट मिक्सिंग एवरीथिंग, तो एक हैबिट बना लें, वो इंशाल्लाह वो फिर बहुत ऑर्गेनाइज रहेगी।
हमें पहले बिग लेबल करना है, ठीक है जी, पहले हमेशा बिग लेबल दे दें, कहाँ पे मुब्तदा है कहाँ पे खबर है, ओके तो बिग लेबल ना उसका स्मॉल लेबल करें, राइट। तो इन्ना लदीना इश्तरु कफरु बिल ईमानी, ये मुब्तदा है पूरा जी, ये पूरा का पूरा जो है ना मुब्तदा बन रहा है। अच्छा क्यों बन रहा है ये पूरा का पूरा मुब्तदा, क्या प्रूफ है हमारे पास? बिकॉज यहाँ पर अल्लज़ीना के बाद ये इसमें मौसूल और सलातुल मौसूल एक फ्रेगमेंट है, और ये इन्ना जो है इस इसमें हर्फ नसब है, तो ये पूरा मतलब के इसमें ये वन बकेट होगी ना, ठीक है। तो इन्ना लज़ीना सारा वुल्कुफ्रा बिलीमाना, इंडीड दोज जिन्होंने ट्रेड किया कुफर को ईमान के साथ, यानी उन्होंने अपना ईमान दे दिया और कुफर बाय कर लिया, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा मुब्तदा हो गया, ये मेन सब्जेक्ट है। फिर उनके बारे में क्या बात हो रही है, लन यदुरुल्लाह शैयन, तो उन्होंने अपना तो कोई नुकसान अल्लाह सुबहान तआला का तो कोई नुकसान नहीं किया ना, लन यदुरुल्लाह शैयन, अगर ईमान को बेच डाला और कुफर को ले लिया तो अपना ही घाटे का सौदा किया, अल्लाह ताला को तो कोई नुकसान नहीं पहुंचा बेसिकली, राइट। सो लन यदुरुल्लाह शैयन जो है ना वो उसकी खबर हो गई है, वेरी गुड। अच्छा आप खबर को फर्दर ब्रेक डाउन करें। लन जो है हर्फुन नासिबुल मदारी है, एंड यद्रु जो है वो फेल मदारा, यद्रु जो है फेल मदारा, फेल मुदारा नहीं, मुदारा इज नो वर्ड, ठीक है। सो कैसे इसको एक दफा लिख के पढ़ेंगे, मुझे तो मैं जब लिख लूं तो फिर चीजें मुझे आसान हो जाती हैं। फेलुन मुदारी उन, ठीक है ये वर्ड है, फेलुन मुदारी उन, फेलुन मुदारी उन मंसूबुन, फेलु मुदारी उन, फेलु आप मुदारी इन कहेंगे उसको, या तो इजाफा कंस्ट्रक्शन बना लें, ठीक है, फेल ऑफ मुदारिया। So, फेलु, अब उसको लाइट में करूंगी, ठीक है, फेलु मुदारे या फेलुन मुदारियुन, वो क्या हो जाएगा, कौन सी कंस्ट्रक्शन बनेगी, फेलुन मुदारियुन सिफा मौसूल, ओ सिफा मौसूल हो जाएगी, ठीक है। तो मुदारिया फेल, तो व्हाट एवर इन व्हाट वे, लेकिन कहीं उसको प्रॉपरली, राइट। और हमें पता होना चाहिए हम क्या कह रहे हैं, और हम इराब हम हर चीज के कर रहे हैं, और जो हम बोल रहे हैं उसके इराब ना हो तो डजंट मेक सेंस, राइट। सो या तो फेलुन मुदारियो मुदारियुन बोलें, ठीक है, और फेल मुदारा, अगर वो अरब्स लोग तो यही करते हैं ना, वो लास्ट लेटर को सुकून दे देते हैं, तो वो कहते हैं फेल मुदारिया, ठीक है। तो उन्होंने उसको भी यहाँ पे भी फेल फेलू या फेलून कुछ भी नहीं कह रहे, फेल और फिर मुदारे, यहाँ पे भी सुकून कर दिया। तो कोई भी रूल फॉलो करें, लेकिन जो है ना वो प्रोनंसिएशन और उसका कंस्ट्रक्शन जो है ना वो क्लियर होनी चाहिए। सो फेल मंसूब है, और जो है बी लन है, वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहु अल्लाह इसमें नहीं, फिर यादुरु को भी करें, यादुरु इज अ फेले मुदारी मंसूब बे इन फाइलहु हुम, वेरी गुड, और ये मंसूब भी लन है, ठीक है, वेरी गुड, मंसूब भी लन। अल्लाह जो है हस्व नसब है, और ये मौकूफ भी है, लफ्ज जलाला, लफ्ज जलाला, लफ्ज जलाला जो है, जो है मफू वो है नसब है यदुरु का, एंड मफूल बी है, मफूल बी है, और शे अन जो है ना ये मफूल मुतलक है, वेरी गुड, एट ऑल के मीनिंग में दे रहा है यहाँ पे, ठीक है। वलाहुम उसको एम्फसाइज भी कर रहा है, ठीक है, कि एक तो होता है ना नुकसान, कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, बिल्कुल भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, राइट, तो इसलिए वो उसको मजीद एम्फसाइज कर रहा है, इसलिए हम उसको मफूल मुतलक की सेंस में देख सकते हैं। हाँ जी, वा जो है हल्फ इस्तनाफिया है, और लहुम जो है जार मजरूर है, एंड जार मजरूर ये है मुकद्दम हो गया, एंड अजाबुन अलीम बेसिकली इट इज मौसूफ सफा है, हर्फे मरकबे तौसीफी है,
बट इट इज अ मुब्तदा. तो ये मुब्तदा है और ये मुतालिकुल बिल खबर हो गई और अब अपरेंटली खबर इज अब ये मुब्तदा मौखर तो है लेकिन ये नकीदा है या मारिफा है. ये जो है ये नकरा हुई ना नो मारफा हुई ना अलीमन तो नो या ये नकरा हुई नकरा अगर है तो फिर एक्सक्लूसिविटी यहाँ पे है या नहीं है. स्पेशल है या नॉर्मल सेंटेंस है. ये जो है बिकॉज ऑफ द ये दिस मुकद्दम है ना इसका जाल मजहूर तो आई थिंक द इख्तिसास होना चाहिए यहाँ पर. नहीं कब होता है इख्तिसास. जब प्रॉपर होगी सही मुब्तदा प्रॉपर तो ये प्रॉपर नहीं है ना तो इसका तो ये तो नॉर्मल सेंटेंस हो जाएगा फिर ये रेगुलर सेंटेंस कंसीडर होगा. राइट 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 बिकॉज़ खबर हैज टू बी मरफू एंड प्रॉपर. नहीं खबर की बात ही नहीं कर रहे यहां पे मुब्तदा शुड बी मरफू एंड प्रॉपर. तो यहां पर नकरा है तो ऑल्दो ये जो है मौकर है लेकिन it will be like a regular sentence. Regular sentence. That's all. ठीक है क्योंकि मुब्तदा मुअख्खर है लेकिन कॉमन है सो इसलिए इसको रेगुलर सेंटेंस कंसिडर किया जाएगा. वेरी गुड अल्हम्दुलिल्लाह. अच्छा नेक्स्ट वन है वकालू. कौन करेगा इसको. थोड़ा बड़ा है लेकिन उसको हम ब्रेक डाउन कर सकते हैं. लन से शुरू होकर नसर आता. वेरी गुड. और लन लाइन जन्नत इसे फिर हम फ्रैगमेंट बनाते हैं. लन आके हर पे नसर नासिबतुन मुदारिया मकुल इल्ला का मुझे समझ में नहीं आता. मन इल्ला इसको कहते हैं हर्फ हसर बोलते हैं लाइक हर्फ ऑफ लिमिटेशन. ठीक है तो वो यहाँ पे लिमिटेशन बता रहे हैं ना कि तुम जन्नत में दाखिल हो नहीं हो सकते हरगिज हत यानी एक्सेप्ट तुम जो है ना यहूद और यानी वो एक लिमिट बता रहे हैं कि यहूद और निसारा हो गए तो तब तुम जन्नत में दाखिल हो गए अदरवाइज नहीं हो सकते. राइट तो इसको कहते हैं हरफू हसर. हसर मीन लिमिट लिमिटेशन. मन भी हो जाएगा इस्म मौसूल काना हो जाए ना उन्हें सारा उसका सिला. एक्सेप्ट मन काना हो दन और नसारा हो एवर इज यहूद और नसारा या सो मन यहाँ पे क्या हो जाएगा. मन इसम मौसूल है क्योंकि राइट जो कोई है यहूदी अगर ये सब मौसूल है तो ये काना हुदा नौ नसारा ये पूरा उसका सिला बन जाएगा. राइट और ये पूरा क्या बन रहा है इसम मौसूल और काना हुदा नौ नसारा उसका सिला. हाँ जी पहले हमारे पास फेल फाइल है और हमारे पास मफूल भी है. ठीक है वो तो पूरा सेंटेंस डन हो गया. वकालु लन यदखुलुल जन्नता इल्ला मन काना हुदन अव नसारा. मन को हम यहाँ पे मन मुब्तदा यहाँ पे हो सकता है और अगर फिर हम लोग डिवाइड करेंगे तो मन काना हुदन अव नसारा होगा. मन सिर्फ मुब्तदा ही मिलेगा ना उस्ताद तब मन दैट्स व्हाट आई एम थिंकिंग. अगर ये सिर्फ मुब्तदा है तो उसकी खबर क्या है. हमें सिर्फ मुब्तदा तो नहीं ना रिक्वायर्ड होता हमें खबर भी तो चाहिए होती है ना. इल्ला मन का ना हुदा ना नसारा तिलका अमानियों. अच्छा इसके इराब को ना अभी ठहरने में देख लेती हूँ.
काना हमें हमने अभी नहीं पढ़ा, काना को एक इसम रिक्वायर्ड होता है, काना का एक इसम होता है और एक उसकी खबर होती है, तो ये काना की खबर हुदन और नसारा है, ठीक है। लेकिन अगर मैं ये सोच रही हूँ कि मन को अगर हम इसम मौसूल ले रहे हैं तो फिर वो काना हुदन और नसारा तो वो पूरा सिला बन गया ना, तो फिर तो बेसिकली ये सारा पूरा मुब्तदा बना, तो खबर किधर है? दैट्स व्हाट आई एम थिंकिंग। ये आया नंबर याद है, सूरत बकरा है, लेकिन आया नंबर किसी को याद है? ये है 111। हाँ 111 है, 111। अच्छा 211। ठहरो मैं इसी पे निकाल लेती हूँ। किधर है मेरा वो? कुरान है, हम ये सूरत बकरा में जाएंगे। ये आप लोगों को मैं इसलिए दिखा रही हूँ कि आप लोग भी इसे, कौन सी का बोला है आया नंबर? 111। सॉरी 111। 111 ठीक है। हाँ जी ये आ गया। अब यहाँ पे आप लर्न को क्लिक करें तो यहाँ पे आपको ये इराब नजर आएगा। अब यहाँ पे देख लेते हैं, कालू हरफु अतफ वाव है और कालू फिल मादी, ठीक है। ये तो हो गया लन हरफु नासिबा, यदखुलु मुदारिया मंसूब, जन्नता मफूलुन भी हो गया, इल्ला अदातुल हसर हो गया, मन इसम मौसूल हो गया, ठीक है। काना फेल मादी नाकिस और उसका इसम जो है उसके अंदर ही हुआ, हुदन जो है वो उसकी खबर है और नसारा जो है वो उसका मौतूफ हो गया। एंड दैट्स इट, उन्होंने कुछ नहीं मेंशन किया के अच्छा वो आगे फिर उसको ले रहे हैं। तिलका अमानियो हूँ, तिलका जो है वो इसम इशारा और अमानियो इसका नहीं, लेकिन वो तो अलग से सेंटेंस हो गया ना, तिलका मुब्तदा बन गया और अमानियो उसकी खबर हो गई। जस्ट हुदन जो है वो शो हो रहा है, हुदन खबर, खबर काना नहीं, हाँ वो तो खबर काना है ना, लेकिन काना इज रिलेटेड टू मन बिकॉज वो उसका मन को जो है ना सिला चाहिए ना, मन का सिला जो है ना, मन का सिला का कुछ नहीं दिया है, सिला का मन का सिला बेसिकली, मन को तो वो चाहिए, तो काना हुदन और नसारा तो ये उसका सिलातुल मौसूल बन रहा है। और फिर काना को हम फर्दर जब ये सिलातुल मौसूल को हम फर्दर देख रहे हैं तो काना जो है उसको एक इसम रिक्वायर्ड होता है और एक उसको खबर रिक्वायर्ड होती है। काना इवन तो फेल मादी है, ये भी हम सर्फ में सीखेंगे, काना इज वर्ड फेल मादी, लेकिन जब इसकी इराब की बारी आती है ना तो क्या होता है, तो हमें उसका एक इसम रिक्वायर्ड होता है, जैसे हमें हरफ़ नसब में जब भी आता है तो उसके साथ हम क्या देखते हैं, उसका एक इसम देखते हैं, राइट। और बेसिकली हमने यानी द ड्रीम वे में हम उसको नहीं कह रहे, लेकिन बेसिकली यही होता है कि जब भी हरफू नसब आता है ना, जैसे इन्ना, तो इन्ना लोहा वो उसका इसम हो गया, द वर्ड अल्लाह उसका इसम हो गया, फिर इन्ना को एक खबर रिक्वायर्ड होती है और उसकी खबर जो है वो रफा में ही होती है, जैसे हम कहते हैं इन्ना लोहा गफूरुर रहीम, ठीक है। ये मैं अभी यहाँ पे एक्सप्लेन करती हूँ। अच्छा वो मुझे खबर मिन्ना का सिलातुल मसूल मिल गया, मैं चेक करी थी इसमें, पूरा का पूरा जुमला इस्मिया जो है ना, काना होवल अवल नसरा, ये नॉर्मल जुमला इस्मिया इज कमिंग एज अ सिलातुल मौसूल फॉर मन इन द कॉर्पस कुरान में ना। एक मिनट, हाँ जी क्या कह रही हूँ दोबारा बोलें। मैं कह रही हूँ कि आप सिलातुल मौसूल पूछ रही थी ना मन का, तो मन का सिलातुल मौसूल जो है नेक्स्ट जुमला जो है काना, वो तो हमें पता है, वो तो हम यही कह रहे हैं, लेकिन उसी का पॉइंट, हाँ जी जी पॉइंट ये है कि इसका सिलातुल मौसूल जो है ना, वो जुमला इस्मिया जो है ना, वो सिलातुल मौसूल है
मन का. हम भी यही कह रहे हैं. अच्छा यही था ना. अच्छा ये तो हम यही कह रहे हैं, लेकिन हम ये कह रहे हैं मन जो है वो क्योंकि मुक्तता बन रहा है यहाँ पे. अच्छा अच्छा राइट. और मन जो है वो इसम मौसूल है राइट. जी, जी. अगर वो इसम मौसूल है तो ये सारा उसका सिला बन रहा है. सही है. अगर वो सिला बन रहा है तो इसका मतलब है दे आर वन बकेट राइट. तो इसका मतलब है दे आर दिस इज मुक्तदा राइट. सही तो कहाँ उसकी खबर कहाँ है ये दैट्स व्हाट वी आर थिंकिंग. खबर खबर इज मिसिंग ओवर हियर क्योंकि खाली मुक्तदा तो नहीं होता ना. हमें जुमला इसमें हमें मुक्तदा और उसकी खबर भी रिक्वायर्ड होती है या एटलीस्ट बी के होना चाहिए. तो बट दैट इज मिसिंग. इसको इंशाल्लाह मैं देखती हूँ किसी और अगर इराब बुक में मुझे कुछ मिलता है. बट अदरवाइज दिस इज हाउ इट इज. अच्छा मैं जो एक्सप्लेन आपको कर रही थी कि जैसे ये होता है इन्ना ठीक है इन्ना और काना ये दो एग्जाम्पल हम ये देखेंगे. हम कहते हैं इन अल्लाहा ठीक है इन अल्लाहा गफूरुर रहीम. अब इन अल्लाहा क्या है मुब्तदा हम इसको कह रहे हैं. इन्ना को बेसिकली इन्ना हर्फु नसब है और द वर्ड अल्लाह उसका इसम इन्ना है राइट. तो इन्ना को एक इसम रिक्वायर्ड होता है और ये गफूरुर रहीम बेसिकली दो खबरें हम इसको कंसिडर करेंगे कि ये खबर ऑफ इन्ना है राइट. खबर ऑफ इन्ना नंबर वन एंड नंबर टू इस तरह से हम इसको लेबल करते हैं. लेकिन जब काना आएगा ना सेम आइडिया बेसिकली आप काना का भी याद रख सकती हैं. हम जब काना आते हैं ना हम कहते हैं काना लाहू ठीक है अल्लाह सुभान व तआला. जब ये काना वर्ड वैसे तो काना का मतलब वॉज होता है लेकिन जब ये अल्लाह के लिए यूज होता है ना तो इसमें सब टाइम शामिल है. इसमें इज वॉज और विल बेसिकली तीनों टाइम इसमें शामिल है. जब काना द वर्ड अल्लाह के साथ यूज होता है कान अल्लाहू तो ये इसम ऑफ काना है और ये इसम ऑफ काना कौन से स्टेटस में है फा में है रफा में. रफा में इसम ऑफ इन्ना किस उसमें फॉर्म में होता है स्टेटस में होता है नसब. नसब में. सो दैट्स द डिफरेंस बिटवीन इन्ना एंड काना. अब एक और चीज देखें कान अल्लाहू आप कभी भी नहीं देखेंगी गफूरुन कभी भी नहीं होगा. क्या होगा गफूरर रन यू कैन से अगर हम इसको कहीं मिला नहीं रहे तो गफूरन रहीमन. तो क्या है कि खबर ऑफ काना ऑलवेज क्या होती है नस्बी हालत मंसूब होती है. सो दैट्स द डिफरेंस. अगर ये दो सेंटेंस आप याद रख रहे हैं इन्नल्लाहा गफूरुर रहीम कानल्लाहु गफूरुर रहीमा तो इंशाल्लाह फिर ये कॉन्सेप्ट जो है ना वो हमारे दिमागों में सेट हो जाएगा कि खबर इन्ना जो है वो रफा होती है उसका इसम जो है वो मंसूब होता है लेकिन काना का अपोजिट है. काना का इसम जो है वो रफा होता है और उसकी खबर जो है वो मंसूब होती है ठीक है. अब इसी उसमें आप देख रहे हैं कि काना यहाँ पे काना का इसम कहाँ पे है वेयर इज इसम काना. काना के अंदर हुआ है काना के अंदर है ना हुआ काना के अंदर हुआ है राइट. तो वो हुआ इसका इसम है इसमें काना राइट. और ये हुदन क्या है ये इसका वो है खबर काना खबर हो गई इसकी ये खबर काना और आउ जो है वो अतफ है और उसकी वजह से ये नसारा भी उसी को फॉलो करेगा हुदन को ठीक है. लेकिन अब हम देख रहे हैं कि ये मन काना हुदन और नसारा ये तो बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया है जी दोनों चीजें आ रही हैं ठीक है. तो ये थोड़ा सा हाँ जी
अच्छा अब ये चीज ये सेंटेंस तो यहीं पे खत्म हो गया, तिलका अमानी हूँ, अब ये नया सेंटेंस शुरू हो रहा है, तिलका के बाद हम अल नजर नहीं आ रहा, राइट? तो इसका मतलब है ये तिलका हमारा मुब्तदा है, क्यों हम एक सेंटेंस को देख रहे हैं अब, ठीक है? अगर यहाँ पे अल हो जाता तो वो फिर मुशार और मुशारुन इलैही बन जाता, राइट? लेकिन यहाँ पे तिलका के बाद अल नहीं है, तो इसका मतलब है ये सेंटेंस है, तिलका मुब्तदा हो गया, अमानी यू, ठीक है? ये रफा वर्जन है तो ये हमारी खबर बन रही है, हुम जो है वो मुदाफिले ही हो गए, तो ये उनकी फॉल्स होप्स हैं, अल्लाह सुब्हानहु तआला इज सेइंग, और फिर उनसे कहा जा रहा है कुल कुल, हमने कर लिया होगा ना अमर, हाँ जी अमर कर लिया ना, ये क्या है कुल? नहीं किया सादा भी हमने नहीं किया, अल्लाह अकबर, हमने अच्छा हमने ये फेल मुदारे मंसूब हम कर रहे हैं और हमने अमल ही किया अभी तक, श्योर? जी हमने नहीं किया जी, अच्छा चलें नेक्स्ट है ना, सब कोई देख के बताए, मेरे ख्याल नहीं किया, आने आने वाला है, हाँ नहीं किया, नहीं, आने वाला है, ये फिर मुतारी मंसूब और मज़मून के बाद फिर इंशाल्लाह वो आएगा, ठीक है? सो तिलका अमानी हूँ, और उसके बाद अब ये हम कुल पे हैं, कुल जो है फेल अमर है, ठीक है? इसका मतलब है कमांड दी जा रही है यहाँ पे, ठीक है? आप कहें, क्या कहें, हातू ब्रिंग, ब्रिंग व्हाट, और ये भी कमांड है, ठीक है? बुरहानाकुम, आप लेकर आए, क्या लेकर आए, बुरहाना मंसूब है, राइट? तो ये मफूलुन भी ही बन रहा है हातू का, और ये कुम जो है वो अटैच प्रोनाउन है, मुदाफिले ही है उसका, तो तुम इसके पे बुरहान ले आओ, अपनी कोई दलील ले आओ, बताओ कहाँ पे कहा गया है कि तुम जो है ना लाइक सिर्फ यहूद और निसारा जो है वो जन्नत में दाखिल होंगे, इसकी कोई दलील ला के दो अगर तुम सच्चे हो तो, इन कुंतुम सादिकीन, राइट? अब यहाँ पे हमने अभी काना किया, इन जो है वो शर्तिया है, ये अभी हमने नहीं किया, तो जस्ट आप इसको समझें कि ये हर्फ शर्त है, ठीक है? अब कुन तुम मुझे बताएं क्या है, इसमें हमें तुम नजर आ रहा है, फेले मादी है एंड उसका अटैच प्रोनाउन है, हाँ नहीं अटैच प्रोनाउन नहीं, नहीं। उसमें तो हम रेगुलर उसमें फेल में हम कहते हैं ये तुम उसका फाइल है, लेकिन इस सेंस में अभी हमने सीखा कि काना के साथ उसका फाइल नहीं होता, बल्कि हम उसको क्या कहते हैं, फाइल के बजाय उसके उसको उसका इसम बोलते हैं, राइट? सो ये काना का इसम जो है वो अंतुम है यहाँ पे, अब उस काना की खबर किधर है, सादिकीन, सी इट्स नॉट सादिकून, ये मंसूब है, वाय बिकॉज खबर काना इज ऑलवेज मंसूब, माशाल्लाह बहुत ज्यादा सीख लिया आज तो, दिमाग घूम रहा होगा एक एक जुमले में जो है ना पूरी एक एक आयत में पूरी दुनिया है ग्रामर की अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है यहीं पे एंड करते हैं 10:20 हो गए हैं और अभी हमारा और कितना रह गया, अभी तो 2 slides और हैं, हाँ जी क्या करना है, we can हम अपने आप से try कर सकते हैं उनको, हाँ इंशाल्लाह, क्योंकि अब ये बाकी सारे जो है ना यही है मंसूबातुल मुदारिया नजर आ रहे हैं ज्यादातर इसमें, तो इंशाल्लाह फिर इसको try कीजिएगा, ठीक है? अभी जो आपने ब्रेक डाउन इसका निकाला था ग्रामर का, ये कौन सी बुक है, कौन सी निकाला आपने, ये है कुरान हाइफ,
वेबसाइट है ना कुरान हाइफ। अच्छा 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 उसमें है जी साजा जी, वेबसाइट भी है। मैं आपको दिखाती हूँ इसकी ब्यूटी, मैं दिखाती हूँ कुरान हाइफ की, इसको हैंडी रखें, ये बहुत ब्यूटीफुल रिसोर्स है जी। इसको ये आपको अगर ये जो नजर आ रहा हो यहाँ पे, मेरे कर्सर से नजर नहीं आएगा, बेसिकली ये जो है ना उस्ताद नुमान अली खान की तफसीर है। यहाँ पे ये ट्रायंगल नजर आ रहा है, وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. See now when it comes about, you're going to get your rewards where in Jannah? जी हाँ जी, यहाँ पे जाएंगे तो आ जाएगा। हाँ जी, ये triangle को आप click करेंगे ना तो ये तफसीर आ जाएगी उस्ताद नुमान अली खान की, और हर आया को बड़ी अच्छे तरीके से जो है ना बहुत briefly explain किया हुआ है, क्योंकि ये वो कोई detail वो नहीं है, और लेकिन बहुत अच्छा explain किया हुआ है। फिर जब लर्न में आप जाएंगे ना तो यहाँ पे देखें, मेमोराइज अगर आपने करना है आप उस आया को मेमोराइज कर सकते हैं। इब्ने कसीर की तफसीर यहाँ पे मौजूद है, तफहीमुल कुरान मौजूद है, इराब ग्रामर मौजूद है, मारिफुल कुरान मौजूद है, सैयदुल कुतुब मौजूद है, सुभान अल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, और फिर यहीं से आप नेक्स्ट और प्रीवियस उस पे भी जा सकते हैं। रेसिटेशन भी है, ये ऊपर वाला ट्रायंगल जो नजर आ रहा है आया के साथ, इसको करेंगे तो उसकी रेसिटेशन शुरू हो जाएगी आया की। मैं सोच रही थी कि अगर हम सर्च करें, खुद करें तो हमें कैसे चेक करेंगे हम गलत कर रहे हैं सही कर रहे हैं, लेकिन ये तो आपने बताया इसमें सब सारी चीजें मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह, वही तो मैं कह रही हूँ ना, हर चीज अवेलेबल है। ये तो अभी एक है, अभी आप कॉर्पस कुरान पे जाएं। जी जी, एक मिनट, मैं यहीं से जाती हूँ कॉर्पस कुरान। उस्तादा ये बयाना पे जाके हम देख सकते हैं ना, बयाना को लॉगिन करना होगा ना इसके लिए? नहीं, और वहाँ पे उनकी तफसीर, उन्होंने उस्ताद नुमान की तफसीर वहाँ पे रखी हुई है। ओके ओके, ये तो ऐप भी है, आप ऐप भी लोड कर सकते हो और वेबसाइट पे भी जा सकते हो। कॉर्पस से भी ना भी इजी है एक्सेस करने में हम लोगों के। कॉर्पस कुरान मैंने सर जी वो दिखा दीजिए, कॉर्पस वो मुझे नहीं पता। ये यंग लोग जो है ना माशाल्लाह बड़े कॉम्पिटेंट हैं, ये जो बड़े आगे बढ़ते हैं। हम बूढ़े जो है ना, आप भी यंग हैं, तो होना पड़ेगा, कोई बूढ़ा कोई जवान नहीं है यहां। जी कुरान जो पढ़ा वो यंग ही यंग है। हां सब यंग है। अच्छा मैं देखो चलो आगे जा रहे हैं तो इस भी इनकम चलेंगे इंशाल्लाह। हां जी, ये रिकॉर्डिंग बंद कर। Oh yes. Okay, let me finish. मुझे इतना जज्बाती कर दिया आप लोगों ने। एक मिनट, मुझे रिकॉर्डिंग बंद करने है। Let's end our session. Barakallahu li wa lakum fil Quran al Hakim wa nafani wa iyyakum bi ayati wa zikri al Hakim. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت ونستغفرك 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 ونتوب اليك سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين